वो खांसी करने वाला जो आज से 11 साल पहले आया था, आज पूरी दिल्ली को खांसने पे मजबूर कर दिया है। जहां निकलो ना सड़क साफ है, ना हवा साफ है, ना नलके से आने वाला पानी साफ है, ना ही यमुना जी साफ है। इस बार तो केजरीवाल का पत्ता साफ है। और पत्ता साफ है कि नहीं है? इस बार केजरीवाल जी का पत्ता इसलिए साफ है क्योंकि आप पार्टी के 3 यार, दारू दलाली और भ्रष्टाचार, और ये तीनों की सफाई इस बार करनी है। और हम विश्वास दिलाते हैं, जैसे भारतीय जनता पार्टी की सरकार आएगी, लाभार्थियों को लाभ पहले से ज्यादा मिलेंगे, बहनों का मान सम्मान भी होगा, और मोदी जी स्वयं, ये मोदी की गारंटी है कि उनको और बेहतर तरीके से लागू करेंगे और योजनाएं चलती रहेंगी। इस बात का विश्वास भी आपको दिलाता हूं। एक बात आपसे और करनी है। केजरीवाल जी ने कहा था कि वो यमुना जी में डुबकी लगाएंगे, लगाई क्या? नहीं। अब तो आप सोच लो कि पूरी की पूरी आपदा को ही यमुना जी में डुबा देना है, क्योंकि उन्होंने यमुना जी को गंदा कर दिया। हमें यमुना जी को भी साफ करना है, कूड़े के पहाड़ों को भी खत्म करना है, सड़कों को भी पक्का और सुंदर बनाना है। आपको नलके से स्वच्छ पानी देने का काम भी भारतीय जनता पार्टी पूरा करेगी, और ये आबो हवा जिसको गंदा किया, हम उसको भी साफ करने का काम करेंगे। इस बात का विश्वास आपको दिलाते हैं।